तो हेलो गाइस, आज का ब्लॉग तैयार होने जा रहा है। तो आज हम जा रहे हैं जंगल खेत पे अभी। तो वहाँ पे मोटर बंद करके आनी, क्योंकि पानी बहुत भर गया है। खेत में मोटर चला रखी थी, तो हम चलते हैं। चलो खेत में, अब आपको हम खेत दिखाएंगे। तो गाइस अभी एक पोपट हो गया, हमारी गाड़ी गिर गई। ये इसके भाई के चोट लग गई, खून निकल गया बहुत ही। देखो मेरा गाड़ी गिर गई। हम अभी खेत पे आए थे, तो यहाँ पर गारा बहुत हो रहा था। मैं देखो दिखाता हूँ आपको बैक कैमरे से। देखिए कितना खून निकल गया, ज्यादा ना निकला बस। देखो कितना खून निकल गया। ये हमारी गाड़ी गिर गई। चलो उठा गाड़ी उठा। यहाँ पे गारा बहुत हो रहा है और बारिश पड़ रही है। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो निरी बारिश पड़ रही है यहाँ पे हमारे गाँव में। निरी क्या, अभी मतलब कि आज कल में बारिश पड़नी चालू हुई है। तो गाइस बहुत बड़ा पोपट हो गया था, गाड़ी गिर गई। अब थोड़ी सी चोट आई है और गाड़ी का थोड़ा सा ये रिम टेढ़ा हो गया हल्का सा। देखो मैं दिखाता हूँ आपको, इसमें थोड़ा तिरछापन आ गया गाड़ी के रिम में। ये जो है इसका, ये आगे का ये है, देखो टेढ़ा हो गया थोड़ा। और उसके भाई के चोट लग गई है। तो कभी कभी होता है ये, क्योंकि बारिश पड़ रही है, टायर रपट गया। अब गलती तो इसकी भी नहीं है, इनने ब्रेक मार दी। थोड़ी गाड़ी स्पीड में थी हल्की सी, क्योंकि मजा आ रहा था चलाने में। तो अब हम चलते हैं, जो काम करने आए थे वो काम करते हैं, फिर घर चलते हैं। बारिश भी पड़ रही है हल्की हल्की। और अभी देखते हैं पूरे दिन में हमारे साथ क्या क्या आज पोपट होता, क्योंकि सुबह सुबह ये हो गया। चलो फिर चलते हैं। तो अब हम देखो आपको मोटर दिखाते हैं, कहाँ मोटर चल रही थी। हमने मोटर लगा रखी है, ये देखो इधर। कुछ ज्यादा खून निकल गया तो धो रहा। ये सामने जो रोड जा रहा है, ये सीधे जंगल के अंदर जा रहा है। ये यहाँ से लेके वो बहुत बड़ा जंगल है ये, इसके अंदर। तो गाइस अभी हम खेत पे से घर जा रहे थे। यहाँ पे देखो नीरव पानी भरा हुआ मिला रोड में। तो अरुण भाई ने गाड़ी तो निकाल दी। मुझे जाना होगा, मैं यहाँ से जाता हूँ साइड से घूम के। ये इधर पानी नहीं था, तो ये देखो नीरव पानी। ये हमारे इधर खेत वाली रोड में बहुत पानी भर जाता है। ये हमारी जो खेत की रोडें हैं ना, इनमें बहुत पानी भर जाता है। कच्ची रोडें हैं। चलो अब चलते हैं, आगे भी बहुत गारा है वैसे तो दिखाता। तो गाइस अब हम घर पे गाड़ी खड़ी करके आ चुके हैं। अब हम जा रहे हैं मार्केट, थोड़ा सा सामान लेने। कुछ खलवल लेकर आना है भैंसों के लिए। तो अब मार्केट दिखाता हूँ मैं आपको, जहाँ हम जा रहे हैं खल लेने। चलो चलते हैं मार्केट। तो ये है हमारी गड़ी नेगी की मार्केट। तो अभी हमने खल ले ली है। अब हम जा रहे हैं पाली के होटल पे समोसे खाने। फोन है लोंडे के पास यार, फोन है तेरे पास? अबे फोन ना दिलवा में, फिर से फोन दिलवा में। आईपैड देखे तू, आईपैड। तो हेलो गाइस, अभी हम आए थे यहाँ पे नवलपुर। तो मेरे गांव से 2-3 किलोमीटर आ गया ढेला के पुल पे। यहाँ पे बहुत अच्छी लोकेशन है इधर। ये मैं आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे पानी चल रहा है बड़ा ढेला में। तो मौसम साफ हो गया, अब बारिश वारिश तो रुक गई। मैं भी कपड़े चेंज करके आ गया हूँ आउटफिट। तो अभी दिखाता हूँ, देखो आपको बैक कैमरे से। तो गाइस देखो मैंने अभी
आपको दिखाया, यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है। मतलब ये एकदम शांत एरिया, कुछ नहीं। इधर ये चौकी है, इधर रहते हैं आर्मी वाले यहाँ पे, मतलब कि एक वो बना रखा है इन्होंने, यहाँ पे रहते हैं 2-4 जने आर्मी वाले। और ये इधर जंगल है सारा, जिसे हाथी डगर जंगल भी कहते हैं हम। एकदम मतलब कि आके बढ़िया लग रहा है यहाँ पे। और आगे चलते हैं। तो हेलो गाइस, अभी हम यहाँ पे आए थे मछली फार्म में। ये हमारे भैया दोस्त पुराने जिगरी मिले थे और इन्होंने अभी मछली दिखाई। देखो ये इतनी सारी, मैं दिखाता हूँ पिछले बैक कैमरे से। देखिए कितने धांसू लग रहे हैं। देखो ये है मछली, ये दिखाई नहीं दे रही साफ से, है ना। तो हेलो गाइस, इसके अंदर देखो ये मछली का बीज है। ये देखो ये इतना। तो अभी हम मछली फार्म से आ चुके हैं यहाँ पे पुल पे। तो आई होप आपको पसंद आया होगा आज का ब्लॉग। अगर पसंद आया तो लाइक कमेंट करके जरूर। 10 से 21 दिन लगी हमारा ब्लॉग। तो अब हम ब्लॉग को समाप्त करते हैं यहीं। और ये देखो पीछे का सीन कितना बढ़िया आ रहा है, थोड़ा सा और दिखा देता हूँ।